afternoon children, coming back to your SST class. In the morning today I have already forwarded the previous videos which I have done for you all before first unit test exam, and I believe you all have seen that definitely. So now today I am with you all with the last part of explanation of chapter 2 of geography. Okay, so by this time we have completed lines of longitude, frigid zone, temperate zone, whatever is there. Now, today we will start with how to calculate using lines of longitude. You all know pretty well that these lines are the creative lines. Actually, these are not present on Earth. Only the geographians, for the support or for their help to calculate the places where they are located in the globe or all over the world. What is the distance between two countries? Just to find out these things, they have created these lines. These are man-made but not created on the earth itself. So since the earth rotates from west to east, from every 15 degree movement eastwards from the prime meridian, the local time is ahead of GMT by an hour. GMT is the Greenwich Mean Time. Now I'm teaching you page number 108. You will be following the part of the book and you will be able to understand what I am trying to explain. Tare kya bol raha hai ki earth west se east tak rotate kar raha hai 15 degree movement mein eastward prime meridian se, jo ki local time se 1 ghanta aage hai forward. Similarly, every 15 degree movement westward, the local time is behind GMT by 1 hour. तो जितना आप ईस्टवर्ड जाओगे एक घंटा टाइम फॉरवर्ड होगा, और जितना आप वेस्टवर्ड कंट्री की तरफ जाओगे उतना एक घंटा टाइम पीछे रहेगा. मतलब इफ़ यू गो टू ईस्टवर्ड एनी कंट्री, तो फॉर सपोज नाउ इट इज़ 3 नून टाइम. अगर आप ईस्टवर्ड की तरफ जाओ तो वहाँ पर अभी बज रहे हैं शाम के 4. अंडरस्टूड? और अगर आप अभी वेस्टवर्ड की तरफ जाओ तो अभी बज रहे हैं दोपहर के 2. एक घंटे का इधर उधर टाइम होता है. दिस इज बिकॉज प्लेसेस ईस्ट ऑफ ग्रीनविच सी द सन अर्लियर. क्योंकि ईस्टर्न साइड में जो कंट्री रहते हैं वो लोग सन को पहले देखते हैं देन द वेस्टर्न साइड, नेचुरली बिकॉज सन राइजेस फ्रॉम ईस्ट, वी ऑल नो दैट. फॉर एग्जाम्पल, अगर टाइम ऑफ ग्रीनविच इज 5 PM, देन द टाइम एट मेरिडियन विल बी 6 PM. व्हाई? बिकॉज मेरिडियन इज ईस्टवर्ड देन द ग्रीनविच. और लॉन्गिट्यूड विल बी 4 PM. और अगर इस तरफ जाओ तो उसका होगा 4 PM. 5 एक घंटा पहले, 6 एक घंटा पीछे, 4. दस इट इज़ पॉसिबल टू फाइंड आउट द टाइम ऑफ एनी प्लेस इफ़ यू नो द लॉन्गिट्यूड ऑफ द एंड द GMT. अगर किसी जगह का हमको ग्रीनविच मेरिडियन टाइम का पता हो तो हम निकाल सकते हैं कि हमारे देश से उस देश के टाइमिंग का डिफरेंस कितने घंटे का है और कितने बजे का है. इफ द टाइम इन मुंबई इज 73 degrees east 10 AM, वॉट विल बी द टाइम एट टोक्यो न्यूयॉर्क? क्या होगा यहाँ पे? क्या हुआ है? बोथ मुंबई एंड टोक्यो लाई टू द ईस्टर्न ऑफ द प्राइम मेरिडियन. मुंबई भी ईस्ट, टोक्यो भी ईस्ट, लेकिन लॉन्गिट्यूड का डिफरेंस है 67 degrees. टोक्यो लॉन्गिट्यूड ऑफ मुंबई इज 140 और टोक्यो 73 degrees. तो टाइम हो गया 67 degrees. सो डिफरेंस है 67 × 4, ईच डिग्री रिप्रेजेंट 4 मिनट. 1 degree का निकालोगे, 1 degree इक्वल्स टू 4 मिनट. तो 67 degrees में 67 × 4 इट कम्स 268 मिनट्स. जब वी डिवाइड 268 by 60 तो वी गेट 4 hours 28 minutes. तो टोक्यो टू द ईस्ट ऑफ मुंबई द क्लॉक मूव्स फॉरवर्ड. मुंबई के ईस्ट में है टोक्यो तो क्लॉक फॉरवर्ड में जाएगा. सो द टाइम इन टोक्यो विल बी 10 hours + 4 hours, दैट विल बी 14 hours. और मिनट में
2:28 PM. This is a hard task. No need to get yourself tensed with that. Let it be. So, did you understand that? 1 ghante ka aage aur 1 ghante ka piche. Just keep that in mind. No need to go to the calculations. Abhi jaane ki zarurat nahi. That I'll do later. So, international dateline. Now we will see what is international dateline. Time, as we have seen, changes by 1 hour for every 15 degree. This makes it very confusing. International traveler के लिए बहुत confusing हो जाता है क्योंकि it is very hard to calculate. Specially जब बहुत सारे time zones वो लोग cross कर रहे हैं तो उनके लिए बहुत hard हो जाता है ये calculate करना कि what is the actual time now. It is also the place where one calendar day changes to the next. कभी कभी ऐसा भी होता है आज अगर हम लोगों का अभी today is Monday लेकिन if you go to California today is Tuesday. 1 ghanta मतलब 1 din पहले जाते हैं वो लोग. There is thus a difference of 1 day on either side of the imaginary line. अभी मैंने तो आप लोगों को बोला 1 din का difference आ जाता है 24 hours. For example, if it is 20th May on eastern side, it will be 19th May on western side. Sorry, I told Tuesday, लेकिन वो होगा पीछे Sunday. मतलब now it is Monday. अगर आप California में जाओ you will find it Sunday. Because they are living western side of our country. Western side मतलब we are the early viewers of sun. तो हम लोग के यहाँ पर advance रहेगा उन लोगों का पीछे जाएगा. ट्रैवलर्स क्रॉसिंग द लाइन फ्रॉम ईस्ट टू वेस्ट 1 दिन पहले आते हैं और जो लोग वेस्ट टू ईस्ट में आते हैं वो 1 दिन पीछे जाते हैं. ठीक है. नाउ कम्स द ईस्ट ग्रिड. द पैरेलल्स एंड मेरिडियंस इंटरसेक्ट ईच अदर इन राइट एंगल. दिस इज द पिक्चर. यू कैन सी द लॉन्गिट्यूड्स एंड लैटिट्यूड्स आर जॉइनिंग ओवर हियर एट द टॉप. And this is called grid. ये जो करेक्ट ये जो इंटरसेक्शन हो रहा है ना इस इंटरसेक्शन के पॉइंट को हम लोग ग्रिड कहते हैं. ठीक है. दे इंटरसेक्ट एंड दे आर कॉल्ड कोऑर्डिनेट्स. कोऑर्डिनेट्स गिव द एग्जैक्ट लोकेशन ऑफ अ प्लेस. इंटरसेक्शन पॉइंट को पकड़ के हम लोग एक जगह का एंगल निकालते हैं कि वो किस एंगल से मतलब कितने एंगल में वैरी करता है एक जगह से. लंदन इज़ लोकेटेड 51.5 डिग्री नॉर्थ एंड 0.5 डिग्री वेस्ट लॉन्गिट्यूड एंड सो 51 डिग्री नॉर्थ लॉन्गिट्यूड एंड 5 लैटिट्यूड इज कोइंसाइडिंग विद 0.5 डिग्री लॉन्गिट्यूड. दैट इज़ द कोऑर्डिनेटर्स ऑफ लंदन. सो लंदन का क्या होगा. व्हाट इज़ द प्लेसमेंट ऑफ लंदन. 51.5 डिग्री नॉर्थ लैटिट्यूड्स एंड लॉन्गिट्यूड 0.5 डिग्री वेस्ट लॉन्गिट्यूड. ऐसा नहीं है कि अगर एक साइड वेस्ट है तो एक साइड ईस्ट होगा. नो. यहाँ पर जैसे लंदन का देख लो लैटिट्यूड में नॉर्थ आ रहा है लॉन्गिट्यूड में वेस्ट आ रहा है. सो लॉन्गिट्यूडल लाइन एंड लैटिट्यूडल लाइन जिस जगह पर कोलाइड कर रहे हैं ये जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है ये वाला इस पॉइंट पर हम लोग काउंट करते हैं कि एक देश का लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूड का पोजीशन क्या है. द नेटवर्क दैट क्रिएटेड थ्रू द क्रिस क्रॉसिंग ऑफ द पैरेलल मेरिडियन इज नोन एज अर्थ ग्रिड. और ये जो क्रिस क्रॉस जॉइंट्स होता है इसको कहते हैं अर्थ ग्रिड. ओके चिल्ड्रन. सो हियर योर एंड्स Lesson 2 of your geography. I'll be forwarding with you all the question answers, required question answers. I can also give you some in-text questions that you have to solve by yourself. Okay children, because until and unless you will go through the full lesson thoroughly, you will not be able to understand. And I want you all to go through the lesson very nice. So that's all for today's session. Be healthy, stay healthy. I'll be back with you all
very soon with the required exercise and question answers of this chapter. Thank you.